आज गाज़ियाबाद के कौसाम्बी इलाके में मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर और यूनिसेफ के कोऑपरेशन से एक बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है, जिसमें ये इस बात पर गंभीर चर्चा हो रही है कि आखिर टीकाकरण को लेकर लोगों में अवेयरनेस कम क्यों है और कैसे इसे बढ़ाया जाए, ताकि बहुत सारी बीमारियां हैं जिन्हें बहुत आसानी से टीकाकरण के जरिए ख़त्म किया जा सकता है, लेकिन आज भी देश में निमोनिया, खसरा जैसी बीमारियों से तमाम बच्चों की मौत होती है। इस बारे में बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के सीनियर ऑफिसर हैं डॉक्टर प्रदीप हल्दर, जो बताएंगे कि टीकाकरण क्यों ज़रूरी है और कैसे हम कौन कौन सी ऐसी बीमारियां जिनको हम टीकाकरण के जरिए जिनसे हम मुक्ति पा सकते हैं और अपने बच्चों की जान बचा सकते हैं। मेरे साथ हैं डॉक्टर प्रदीप हल्दर, जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के बड़े अधिकारी हैं और उन्हीं की लीडरशिप में ये टीकाकरण का एक बहुत बड़ा प्रोग्राम चल रहा है। आज मैं ये बात करूँगी कि आखिर टीकाकरण क्यों ज़रूरी है और किस तरह के जो मिथ फैले हुए हैं जिसकी वजह से तमाम बच्चों की जान जाती है। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे शो में। आप सर एक आम लोगों को एजुकेट करने के लिहाज से ये बताइए कि टीकाकरण क्यों ज़रूरी है और कैसे ये जो एक टीकाकरण की 2 बूंद है कैसे आपकी ज़िंदगी बचा सकते हैं। देखिए, टीकाकरण जो है आज कोई प्रोग्राम नहीं था। अगर हम 70 की दशक की बात करें, 70 की दशक में जो है ये स्मॉल पॉक्स, जिसको कि दुनिया से बाहर कर दिया गया था, तो उस टाइम पे सबसे बड़ा चैलेंज था कि हर उस व्यक्ति को टीकाकरण होना चाहिए जिससे कि दुनिया से स्मॉल पॉक्स ख़त्म हो जाए। तो उसकी वजह से सिस्टम को स्ट्रगल करना पड़ा, लोगों के पास पहुंचना पड़ा और फिर जो है चेचक की बीमारी जो स्मॉल पॉक्स है वो दुनिया से बाहर हो गया। उस टाइम पे एक सोच आया, क्या हम टीकाकरण को एक सुनियोजित तरीके से प्रोग्राम बनाएं और लोगों तक पहुंचे। और उसी के बाद से 78 में ये मूवमेंट आया और 85 में यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम आया। तब से ये जो है एक प्रोग्राम की तरह बन के आया है। बेसिकली ये देखा गया है कि टीकाकरण जो है आपको जब पहुंचना होता है, फ़ायदा तभी होता है जब इसका लोग लाभ उठाएं और सारे के सारे टीकाकरण उसको मिले। अब टीकाकरण का आज की तारीख में अगर देखें तो एक बच्चे को 5 साल के अंदर 7 बारी आना पड़ता है, जिसमें से पहला साल में उस बच्चे को 5 बारी आना पड़ता है। और अगर बच्चा पहला साल में 5 बारी जो है स्वास्थ्य के साथ जुड़ा हुआ होगा तो उसको फिर उस टीकाकरण का लाभ मिलेगा। सर, जैसे आपने कहा कि 5 साल के बच्चे 5 साल की उम्र तक बच्चे को 7 बार टीकाकरण के लिए आना होता है। सर, आप एक आम लोगों को एजुकेट करने के लिहाज से बताइए कि अगर वो 5 साल की उम्र तक 7 बार आप टीके लगवाते तो कौन कौन सी बड़ी बीमारियां जो जानलेवा बीमारी उनसे आप निजात पा सकते हैं। देखिए, टीकाकरण के अंदर जितने भी इस वक्त टीकाकरण लगाया गया जो कि 12 बीमारियों के खिलाफ है, ये ऐसे बीमारियां हैं जो एक बारी आ जाए तो उसके साथ उपचार करना बड़ा मुश्किल होता है। और आम तौर पे ये बीमारी अगर पकड़ लेता है तो काफ़ी ज़्यादा बच्चे मर जाते हैं। सर, उन बीमारियों के नाम बताइए, ताकि जैसे तमाम लोग हैं सर उस बीमारी से परेशान होते हैं, जान चली जाती है, लेकिन उन्हें इम्पोर्टेंस नहीं पता है कि कैसे एक आसानी से आप टीका लगा के उन बीमारियों से आप छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले जो नाम सब जानते हैं वो है पोलियो का। पोलियो के अंदर जो है लोग जानते हैं लकवा पड़ता है, मगर लोग जानते नहीं हैं कि पोलियो के अंदर जो है पूरा का पूरा मांसपेशी को ढीला कर देता है। अगर ये सोच लीजिए आपका दिल का मांसपेशी उसको ढीला कर देगा तो वो बच्चा जिंदा नहीं रह सकता है। वो सांस लेने वाला मांसपेशी को ढीला कर देगा तो बच्चा जिंदा नहीं रह सकता है। तो लोगों ने सिर्फ लकवे के बारे सुना है, मगर ये जो है एक किलर डिजीज़ है और अगर ऐसी जो इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है उसको अगर इफेक्ट करता है तो वो मर सकता है। इसके अलावा गलघोंटू है, काली खांसी है। ये गलघोंटू की अगर हम बात करें, काली खांसी की बात करें, ये बीमारी अगर होता है तो इसके अंदर जो है बचने का लक्षण बड़ा मुश्किल से होता है। उसके बाद धनुष बाव है, जिसके अंदर जो है हम टिटनेस के नाम से जानते हैं, उसका है। उसके साथ साथ जो है खसरा का बीमारी है। खसरे की बीमारी में खासियत ये होता है कि जब खसरा होता है तो लोगों को दाने दिखाई देता है, बुखार आ जाता है, मगर ये पूरा का पूरा शरीर का जो डिफेंस मैकेनिज्म जिसकी वजह से आज हम हर बीमारी को जूझते हैं उसको ख़त्म करके चला जाता है। और उस बच्चे की वो डिफेंस मैकेनिज्म जो है 2 से 3 साल तक ख़त्म हो जाता है, जिसकी वजह से अगर उनको खसरा होता है तो खसरे के बाद जो है वो 2 से 3 साल तक जो है किसी भी बीमारी का तेज़ी से पकड़ लेता है और फिर उस बीमारी से वो बच्चा मर जाता है। और खसरे जो है बिल्कुल बचाया जा सकता है और इसका टीकाकरण भी है।
उसी तरह से जो है रूबेला की बीमारी की हम बात करें, निमोनिया है, निमोनिया के अंदर जो है थोड़ा सा टेक्निकल टर्म है कि हिब करके एक बैक्टीरिया है, वो निमोनिया करता है। निमोकोकल निमोनिया जो है निमोनिया कर सकता है। इसके खिलाफ भी जो है वैक्सीन नेशनल प्रोग्राम के अंदर है जिसको दिया जा सकता है। इसके अलावा जो है हमारा रोटा वायरस है जिसके अंदर दस्त होता है, तो दस्त से बचने के लिए रोटा वायरस है। तो इस तरह से 12 किस्म की बीमारियां हैं जिसके खिलाफ जो है नेशनल प्रोग्राम के अंदर टीकाकरण के अंदर ये दिया जाता है। अगर आज से जो है 5, 7, 10 साल की पहले की बात करें, यही टीका जो पेंटावेलेंट की बात कर रहे हैं, प्राइवेट में 7,000 से 10,000 रुपये प्रति खुराक के हिसाब से 3 खुराक लगता है, वो आज सरकारी संस्था में बिल्कुल मुफ्त दिया जाता है। उसी तरह से अगर हम बात करें निमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन की बात कर रहे हैं जो निमोनिया से बचते हैं, वो वैक्सीन जो है आज भी 8 से 10,000 रुपये प्राइवेट में मिलता है, वो बिल्कुल मुफ्त दिया जाता है। जो है रोटा वायरस की बात करें, ये रोटा वायरस जो है 6 से 7,000 रुपये जो है मार्केट में प्राइवेट में मिलता है, ये आज पूरा देश भर में फ्री में दिया जाता है। तो इससे ज़रूर जो है हमारे जो मृत्यु दर है बच्चों का, जो छोटे बच्चों का, नवजात बच्चों का जो डेथ होता है इस टीकाकरण से, वो बिल्कुल बचते हैं। सर एक चीज़ बताइए, ये तो आपके मिनिस्ट्री के जरिए ऑल ओवर इंडिया पे ये टीकाकरण, जैसे आप कह रहे हैं कि प्राइवेट में बहुत महंगा हज़ारों रुपए का मिलता है जबकि आम लोगों उसको अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर सर सरकारी जो वो संस्थान है या हॉस्पिटल, प्राइमरी हेल्थ सेंटर वगैरह में अगर ये टीके इतनी आसानी से उपलब्ध हैं, आपने मॉनिटर कर रहे हैं, आपको क्या रिपोर्ट मिलती है? क्या लोग नहीं पहुँच पाते, या जो लोग नहीं पहुँच पाते उसकी क्या वजह है? अक्सर ये देखा गया कि करीबन 60 से 65% बच्चे जो हैं संपूर्ण टीकाकरण का लाभ उठाते हैं। अच्छा। ये 30-35% बच्चे हैं जो संपूर्ण टीकाकरण का लाभ नहीं उठाते। उसमें से 2 या 3% बच्चे ऐसे हैं जो कभी पहुंच नहीं पाते हैं या उनका टीकाकरण कभी लगता नहीं है। बाकी 30 से 32% बच्चे ऐसे हैं जो कभी ना कभी जो है इन जगहों पे पहुंचे हैं, कुछ टीकाकरण लिया है, मगर जैसे मैंने कहा कि पहले साल में 5 बारी अगर नहीं आया तो उसकी संपूर्ण टीकाकरण नहीं होता है, और अगर 5 बारी नहीं आया तो उसको पूरी सुरक्षा नहीं मिल पाता है। तो इसलिए जो है ये देखा गया कि 32% ऐसे हैं जो 1 बारी तो आ गए या 2 बारी तो आ गए, मतलब 5 बारी नहीं आते। तो पहला चीज़ तो ये ध्यान रखना है कि जन्म होते ही ये टीकाकरण शुरू होता है, और ये आमतौर पे एक साल में 5 बार लगवाना है, 5 बारी में जन्म में शुरू होता है, और जन्म जो है वो अस्पतालों में या जहाँ पे भी डिलीवरी होता है वहाँ पे लगता है, और उसके बाद बच्चे का 1.5, 2.5, 3.5 महीने में, और उसके बाद 9 महीने में टीकाकरण लगता है, ये 4 बारी। तो ये ज़रूरी लगा लेंगे तो वो फिर बीमारियों से बचेंगे। उसके बाद 1.5 साल में और फिर 5 साल। अच्छा सर, ऐसा हो जाता होगा कि मुझे आपने कहा 1 साल में 5 बार लगवा लेना, किसी ने 2 या 3 बार लगाया, अगर पूरे 5 बार नहीं लगाया तो फिर वो इनइफेक्टिव हो जाता है? उसका मतलब ये हो गया कि उसको जो है प्रोटेक्शन अधूरा मिला है, और जब अधूरा मिलता है तो उसके अंदर 2 चीज़ें हो सकता है। या तो उसको बीमारी पकड़ेगा, तेज़ी से नहीं पकड़ेगा मगर बीमारी पकड़ता है। अगर उसका किस्मत अच्छा रहा, नहीं पकड़ा तो बात अलग है, नहीं तो बीमारी अगर पकड़ा तो वो ज़रूर होगा। और जिसने बिल्कुल नहीं लगाया तो उसको ज़्यादा असर करता है। तो 1 या 2 टीका लगाने से जो है फ़ायदा उतना नहीं मिलता जो पूरा टीका लगाने से मिलता है। सर एक चीज़ बताइए, वैसे तो हमारा ये 1.25 अरब आबादी वाला देश है, और जाहिर सी बात है जब मृत्यु के आंकड़े आते हैं तो बहुत दिल घबराने लगता है कि अरे अभी भी निमोनिया से इतने बच्चे मर रहे हैं, अभी भी खसरा इतना जानलेवा है। पहला चीज़ तो पोलियो हमारे यहाँ से भी फ्री हो रखा है। हाँ। और 2011 में हमारा आखिरी केस था और एक ही केस था, उसके बाद से 2019 तक कोई पोलियो केस नहीं है। मगर आज की तारीख में अगर हम पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में देखते हैं तो वहाँ पे 107 पोलियो केस इस वक्त आ चुका है। पिछले साल पूरा साल भर में सिर्फ 33 केस था। इसका मतलब ये है कि इस साल जो है 3 गुना ज़्यादा केस बढ़ चुका है, और यही 2 देश में इस वक्त पोलियो है। और पाकिस्तान और अफगानिस्तान आप जानते हैं कितना नज़दीक है। सर हम उनसे तुलना ना करें। नहीं, तुलना सवाल उसका नहीं है। सवाल इस चीज़ का है कि नज़दीक होने की वजह से किसी भी टाइम पे, क्योंकि ये बीमारी जो है ये नहीं देखता ये पाकिस्तान है या अफगानिस्तान है, ये भारत है, कभी भी किसी के जरिए भी ये पहुँच सकता है। और इसीलिए जो है हमारे को अपने बच्चों को बचा के रखना है, और उस बचाने का मतलब है कि पोलियो को खुराक देना है, नेशनल और सब नेशनल जो पोलियो राउंड्स होते हैं उसमें भी पिलाना है, तभी ये बचे रहेंगे, और ऐसा नहीं होने से नहीं बच पाएंगे। तो ये पोलियो की जहाँ तक बात है। उसी तरीके से बाकी बीमारियाँ भी हैं। सर निमोनिया की क्या स्थिति? निमोनिया से हमारे देश में कितने बच्चों की जान जाती है?
लगभग 2 लाख बच्चे जो सालाना जो 5वां जन्मदिन नहीं देख पाते हैं, निमोनिया की वजह से जो है मौत होता है। और अगर आप कह रहे हैं कि वो आप प्रॉपरली टीका लगाते हैं तो आप इसको भी निमोनिया फ्री भी हम कर सकते हैं अपने कंट्री को? निमोनिया फ्री तो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि निमोनिया जो है अलग अलग कारणों से होता है। उसमें से जो प्रमुख कारण है वो है हिब, जो कि पेंटावलेंट के जरिए दिया जाता है और जो कि पूरा प्रदेशों में 2013 से लग रहा है। तो उससे जो है हिब का निमोनिया जो है अब घट चुका होगा। और दूसरा निमोकोकल निमोनिया है, और वो इस वक्त 5 राज्यों के अंदर है, जिसमें यूपी भी शामिल है, उसके अलावा जो है राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, बिहार है और साथ में हिमाचल प्रदेश है। तो इन 5 राज्यों में ये टीकाकरण है, और ये अभी मुश्किल से साल भर पहले ही ये टीकाकरण आया है, और उम्मीद करते हैं कि जल्दी ही देश भर में होना चाहिए। अच्छा सर, जैसे आपने कहा कि अभी जो 12 तरह की ऐसी बीमारियां हैं जिनको कि आप इजीली टीकाकरण से आप उससे मुक्ति पा सकते हैं। अभी सर, जो अगर मैं कहूँ कि आपकी हेल्थ मिनिस्ट्री के लिए क्या चिंता की कौन सी ऐसी बीमारी जो बच्चों को हो रही है और आपके लिए चिंता का सबब है कि अगर टीकाकरण से हो सकती है, किसकी तरफ ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है? देखिए, आज की तारीख में लगभग वो सारे बीमारियों के खिलाफ टीकाकरण प्रोग्राम के अंदर है, जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा लोगों को प्रकोप है या जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा इसका असर दिखाई देता है। मगर दुख की बात यह है कि इसका फ़ायदा अभी भी सारे देशवासी नहीं लेते हैं, और इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि ये सारे लोग जो हैं मिल के इसकी फ़ायदा ज़रूर लें। तो अभी सर, चेचक और जैसे जिसको मीज़ल्स वगैरह कहते हैं, ये कितना हमने इसको कंट्रोल कर लिया? अभी कुछ चिंता की बात है इसमें? देखिए, जहाँ तक चेचक की बात है, जहाँ तक पोलियो की बात है, इसमें कोशिश हो रहा है कि इसको जड़ से ख़त्म करना है। पोलियो को तो इस देश में अभी जड़ से ख़त्म कर लिया है, मगर खतरा बना हुआ है क्योंकि नज़दीकी देशों में अभी भी है। अभी ये चेचक जो है, प्रयास ये हो रहा है कि इसको जड़ से ख़त्म करना है, तो ताकि ये एक बारी ख़त्म हो जाए तो हमें इसका टीका लगाने की सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। तो उस लिहाज से इसकी प्रयास हो रहा है, और आज की तारीख में करीबन 32 करोड़ बच्चों का टीकाकरण इसमें हो चुका है। अच्छा, हर साल सर ये चेचक के कितने, मीज़ल्स के कितने केस रिपोर्ट होते हैं? क्या जान भी जाती है इनसे? बिल्कुल, जो है अनुमानित कम से कम 30,000 के आसपास जो है बच्चे को जान भी जाता है, और आज की तारीख में जो सर्विलेंस डाटा है उसके हिसाब से 30 से 40,000 बच्चों को इस बीमारी से ग्रस्त होते हैं। अच्छा सर, इसके अलावा मलेरिया, जैसे हमारा पड़ोसी मुल्क है श्रीलंका, मलेरिया फ्री हो गया, हम लोग कब तक हो जाएंगे? हमारे यहाँ पे मलेरिया काफ़ी नीचे आ चुका है, और मलेरिया के अंदर कोई टीकाकरण नहीं है। मलेरिया जो है हेल्थ का प्रोग्राम है, जिसके अंदर जो है आपका प्रेग्नेटेड नेस्ट दिया जाता है, जिसके अंदर दवाई मिलाया हुआ आता है, मॉस्किटो नेट्स होते हैं, और इसके अलावा जो है बाकी मेजर्स लेके हमारी जो इंडेक्स है काफ़ी नीचे आ चुका है, और उम्मीद करते हैं कि जो है बहुत जल्दी शायद कुछ आंकड़े दिखाई दें। सर, इसके अलावा जैसे अगर मैं कहूँ कि आम लोगों को एजुकेट करने के लिहाज से, जैसे आप कह रहे हैं कि आप मिनिस्ट्री तो दावा करती है कि हमें सारे हमारे प्राइमरी हेल्थ सेंटर में तमाम चीज़ों के बीमारियों के टीके उपलब्ध हैं, कहीं सर ऐसी भी बात आती है जब लोग कहते हैं कि टीका उपलब्ध नहीं, कहीं आपने कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाया कि आप शिकायत करें या वहाँ पूछें? कैसे आपको रिपोर्ट मिलती है जो रिमोट एरियाज़ हैं, रूरल एरियाज़ हैं? देखिए, आज की तारीख में हमारे रखरखाव के लिए 29,000 जगह हैं जहाँ पे ये वैक्सीन रखा जाता है। 29 जगहों के अंदर जो है हमने पूरा का पूरा इंटरनेट के जरिए पूरा कितना वैक्सीन है, किस टेम्परेचर में रखा हुआ है, वो पूरा अपलोड करते हैं, हमारे पास आ जाता है। तो आज की तारीख में हमारे को यहाँ बैठे बैठे पता लग जाता है कहाँ कौन सी वैक्सीन नहीं है या कौन सी वैक्सीन ठीक तरीके से रखा नहीं गया, और उसका तुरंत जो है एक्शन लिया जाता है। और इसकी वजह से वैक्सीन उपलब्ध ना होना एक बहुत ही दुर्लभ बात हो चुका है। नहीं सर, ऐसा भी कोई आपने सिस्टम बनाया? ये तो जैसे एक वन वे होगा कि आपको रिपोर्ट मिल रही है, लेकिन कोई आपको रिपोर्ट करना चाहे छत्तीसगढ़ के, महाराष्ट्र के किसी रिमोट एरिया से कि यहाँ ये प्रॉब्लम हो रही है, या जो नहीं लोकल लोग भी होते हैं, रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, पब्लिक के लोग होते हैं, वो आपको रिपोर्ट करना चाहे, ऐसा कोई सिस्टम बनाया आपने? देखिए, आप वितरण प्रणाली की तरफ देखते हैं तो जो वैक्सीन है वो पहले हम प्रदेशों को देते हैं, प्रदेश उसको आगे बांटता है डिस्ट्रिक्ट में, डिस्ट्रिक्ट आगे बांटता है ब्लॉक में, ब्लॉक आगे बांटता है गांव में। तो सवाल ये है कि एक गांव में अगर वैक्सीन नहीं है, वो सीधा अगर नेशनल लेवल पे वैक्सीन मांगेगा तो हो सकता है वो प्रदेश में भी पड़ा हो सकता है वो ज़िले में भी पड़ा हो सकता है वो ब्लॉक में भी पड़ा हो।
तो इस वजह से जो है हर वक्त हम कोशिश करते हैं कि लोकल लेवल पे अगर किसी के पास वैक्सीन ज़्यादा है, किसी गांव पे दूसरे के पास कम है, तो ये लोकल डिसीजन होना चाहिए, उस ब्लॉक लेवल का होना चाहिए कि आप ठीक करिए। नेशनल लेवल पे हम हर वक्त मॉनिटर करते हैं, जहाँ भी वैक्सीन रखा जाता है कहीं पे भी कम ज़्यादा पाया जाता है तो वो कोशिश करते हैं कि क्या ये वितरण प्रणाली की वजह से कम ज़्यादा है या ये वैक्सीन जो है कहीं पे वाकई में नहीं था। जहाँ पे वाकई में नहीं था क्योंकि स्टेट को नहीं मिला है तो वो फिर हमारी लेवल पे एक्शन होता है, और अगर वितरण प्रणाली पे कहीं पे दिक्कत होता है तो फिर हम उनको बताते हैं कि आपके फलाने जगह पे कम हो रहा है और फलाने जगह पे वैक्सीन रखा हुआ है, उसको तुरंत लेके और इसको जो है आप ठीक करिए। और ये जो डिजिटल सिस्टम बोल रहा हूँ, इसी के ज़रिए जो हमारे को दिखाई देता है कहाँ ज़्यादा है तो कहाँ कम है, और वाकई में कम है तो क्या जो है प्रदेश में कम है, तो वो वाकई में कम जब होता है तो फिर हमारी लेवल पे एक्शन होता है, और अगर वाकई में कम नहीं है और वितरण प्रणाली की वजह से ज़्यादा कम है तो फिर वो लोकल लेवल पे हम बताते हैं कि आप इसको ठीक करिए। सर एक अक्सर जो है टीकाकरण को लेके मिथ की बात भी होती है, कई बार कन्फ्यूज़न या र्यूमर फैल जाते हैं कि अरे टीकाकरण नहीं कराना, इससे नुकसान होगा। ये कितना बड़ा चैलेंज है आप? देखिए, टीकाकरण कोई भी होता है तो इसके जो है स्वास्थ्य मंत्रालय अपने तरफ से इसको नहीं जोड़ता है। एक यहाँ पे टेक्निकल बॉडी है, नेशनल टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप ऑन इम्यूनाइजेशन कहलाता है। ये पूरा अध्ययन करने के बाद अलग अलग प्रदेशों में अलग अलग देशों में इंट्रोड्यूस हुआ है, उसका लिटरेचर देख के तब ये रिकमेंड करता है कि ये टीका जो है इस देश में होना चाहिए क्योंकि इस देश में बीमार हैं, उसके बाद ये टीकाकरण होता है। तो इसकी वजह से जो भी मिथ और ये है वो बिल्कुल जो है सत्य नहीं है और निराधार है। तो इस वजह से जो है वैक्सीनेशन जो भी नेशनल प्रोग्राम के अंदर है, ये बड़ा सोच के टेक्निकल कमेटी मिल के तब जाके ये रिकमेंड होता है। सर आप हमारे ऑडियंस को थोड़ा अगर मैं मैसेज देने के लिए कहूँ, कई बार ऐसा होता है कि टीकाकरण को लेके लोकल लेवल पे र्यूमर फैल जाता है कि इससे बच्चे को तकलीफ़ हो गई, बीमार हो गया, या ये सही नहीं, इसको नहीं कराना चाहिए। आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं एक दो शब्द में बोलूँगा कि टीकाकरण आपको बीमारी से बचाता है, इसमें विश्वास रखिए और ज़रूर कराइए। सर एक और लास्ट सवाल पूछूंगी, अगर मैं कहूँ कि आने वाले समय में जैसे आपने कहा हमने पोलियो फ्री बना दिया है इंडिया को, ऐसी कौन सी एक दो बीमारी जिन्हें आपको लगता है कि टीकाकरण के जरिए आप बहुत जल्द देश को मुक्त करने वाले हैं? एक दो नहीं, एक ही है, वो खसरा है और खसरा है और बाकी जो है जानवरों में भी होता है, इनमें भी होता है, तो वो मुक्त करना मुश्किल होता है, मगर खसरा जो है वो मुहिम चला हुआ है कि इसको भी ख़त्म करना जड़ से। तो आप क्या उम्मीद कर रहे हैं अगले 1-2 साल में हम खसरा फ्री हो जाएंगे? ये तो देशवासी बताएंगे कि उनको कितना विश्वास है। देशवासी बताएंगे कि सब मिलके आगे आ रहे हैं तो जल्दी ख़त्म होगा, और अगर छूट रहा है तो शायद हमारे को, जैसे पोलियो के अंदर भी काफ़ी बच्चे छूट रहे थे तो नहीं कर पा रहे थे, इतना टाइम लग गया था, तो ये सारा हमारे देशवासी बताएंगे कि इतनी जल्दी हम मुक्त हो सकते हैं। अच्छा सर एक और बात पूछूंगी, क्या जैसे हम एक जो जनरल परसेप्शन होता है कि जो रिमोट एरियाज़ हैं, आदिवासी इलाके हैं, ग्रामीण इलाके हैं, वहाँ पर लोगों को कम जानकारी, लेकिन क्या नया चैलेंज ऐसा आ रहा है कि अर्बन एरियाज़ में भी लोग टीकाकरण को लेकर कम अवेयर हैं? नहीं, देखिए अर्बन चैलेंज तो पूरा देश भर में है, चाहे वो अर्बन हो चाहे रूरल हो, मगर रूरल एरिया पे जो है टीकाकरण का दर जो है प्रयासों के बाद बढ़ चुका है। अर्बन एरिया पे टीकाकरण का दर जो 10 साल पहले था आज भी उसी जगह पे अटके हुए हैं। ये तो बड़ी मतलब चिंता की बात है भाई, क्यों अर्बन लोग क्यों अवेयर नहीं हो रहे? नहीं, अर्बन लोग अवेयर हो रहे हैं, मगर जो दर है वो दर जो है बढ़ नहीं रहा है, उसको बढ़ाना है। अच्छा चलिए, थैंक यू सर, थैंक यू, ओके। तो ये थे डॉक्टर प्रदीप हलदर जो बता रहे थे कि हम टीकाकरण के जरिए बहुत सारी बीमारियां हैं, निमोनिया है, खसरा है, पोलियो को तो हम पहले से ही मुक्त कर चुके हैं, बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिन्हें कि हम टीकाकरण के जरिए आसानी से हम उनसे मुक्ति पा सकते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि बच्चे की 1 साल की उम्र तक आपको 5 बार टीका लगवाना है और 5 साल की उम्र तक आपको 7 बार 7 टीके लगवाने हैं। अगर ये टीके आप लगाते हैं तो आप अपने बच्चे की जान बचा सकते हैं और उसे तमाम सारी बीमारियों से बचा सकते हैं। तो आप देखते रहिए हेल्थ शो विद मीना। अगले एपिसोड में मैं आपको किसी ऐसी ही हेल्थ से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी दूंगी।